वायरल वीडियो तो देखा ही होगा जिसमें एक पुलिस वाला एक ट्रक के साइड में लटका हुआ है, जबकि ट्रक ड्राइवर ट्रक को काफी स्पीड से ले जा रहा है और ट्रक को रोकने का नाम नहीं ले रहा है। चलिए साथियों, इस वीडियो के बारे में बताते हैं। यह वीडियो तमिलनाडु के एक शहर का है जिसमें एक अज्ञात चोर ट्रक को लेकर भागने की कोशिश करता है। तभी मौके पर उपस्थित सब इंस्पेक्टर उसे रोकने की कोशिश करते हैं। इसी कोशिश के चलते हैं बे ट्रक के साइड में लटक जाते हैं। इसके बावजूद भी उस अज्ञात चोर ने ट्रक नहीं रोका। गली मत की बात यह रही कि सब इंस्पेक्टर सही सलामत ट्रक से नीचे आ गए और आगे जाकर ट्रक एक पुलिस बैरिकेड से टकरा गया और उसे चोर को पकड़ा गया। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।